सोशल मीडिया पर लाइबा खान की पिक्चर्स वायरल हो रही हैं जिसमें लाइबा खान ने अली अंसारी की बेटी को गोद में उठाया हुआ है। असल में लाइबा खान सबूर अली की डिलीवरी के दौरान बच्ची को देखने नहीं जा पाई, इसलिए जैसे ही लाइबा फ्री हुई तो उन्होंने नन्ही सरीना से मिलने का प्लान बनाया। लेकिन ये तो सब जानते हैं कि सबूर लाइबा को एक आंख नहीं देख सकती, लेकिन अली ने लाइबा को अपनी बेटी दिखा दी और इस पिक्चर को देखने के बाद फैंस ने कहा कि ये दोनों तो माँ बेटी